So now we are going to start our next topic, that is Arms Act 1959. Arms Act 1959, it was an act to consolidate and amend the law relating to arms and ammunition. What does the mean ammunition? What does the word ammunition means? Ammunition means gola barood, like gola. It can be gola, it can be barood. मतलब जो गोला बारूद होते हैं, these are called गोला बारूद. ठीक है, उसके बाद अपने आ गया chapter 1 preliminary. It extends to whole of India. This is a thing. Whole of India, like और कोई भी act ले लो, you can take any act. Here it is mentioned, it extends to whole of India except the state of J&K. But Arms Act is the act which is applicable to whole of India, including J&K. Because of terrorism in J&K. This is the reason. Then we have central government decide karegi date on which official gazette ke through ye act in force mein aayega. That will be the date decided by central government. So, matlab generally kya hota hai? Here from question can be arise. Ke this is the date us din aaya tha in force mein. Act. But as we know, yahan pe to kuch mention hi nahi kiya. Here it is written central government. So, मतलब जनरली प्रीलिम्स में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, बट हियर इज नो चांस. देन अपना आ गया सेक्शन 2 डेफिनेशंस, डेफिनेशंस एंड इंटरप्रिटेशन. डेफिनेशंस एंड इंटरप्रिटेशन इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कोई भी एक्ट ले लो, उसकी सबकी डेफिनेशंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. उसके बाद अपना आ गया एक्विजिशन. ए में डेफिनेशन आ गया एक्विजिशन. एक्विजिशन मींस कुछ हायर करना, बोरो करना एंड एक्सेप्टिंग एज अ गिफ्ट. You know what? Prelims mein just definitions they ask. Definitions matlab thodi confusing and they will ask you definition ke the word arms include this, this, this. They will give you 4 or 5 options. Here are the chances ke matlab definitions ke chances hote hain. Then apne kol B mein aagi ammunition. Ammunition means any firearm, kuch bhi. मतलब फायरआर्म तो इंक्लूड्स, ये देखो इंक्लूड्स आ गए. इट कैन बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स, ये एज अ क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है. इसमें आ गया अपना एमिनेशंस में क्या क्या आ गया. रॉकेट्स आ गए, बॉम्ब्स आ गए, ग्रेनेड्स आ गए, शेल्स आ गए, अदर मिसाइल्स आ गई. आर्टिकल्स डिजाइन फॉर टॉरपेडो. टॉरपेडो क्या होता है? ट्यूब लाइक बॉम्ब होता है. सबमरीन माइनिंग आ गई. देन अदर आर्टिकल्स कंटेनिंग एंड डिजाइंड और अडेप्टेड टू कंटेन एक्सप्लोसिव फल्मिनेटिंग फिजनेबल मटीरियल आ गया. एंड नॉक्शियस लिक्विड आ गया. गैस और सच अदर थिंग्स वेदर कैपेबल ऑफ यूज विद फायर आर्म्स और नॉट. देन फोर्थ आ गया अपने को चार्जेस फॉर फायर आर्म के. एक्सेसरीज फॉर सच चार्जेस. देन फ्यूजेस एंड फ्रिक्शन ट्यूब्स आ गया. देन पार्ट्स ऑफ एंड मशीनरी फॉर मैन्युफैक्चरिंग आ गई. एमिनेशन आ गई. देन such ingredients of ammunition as a central government may by notification in the official gazette specify in this behalf. Then apne ko C aa gaya arms. Like arms ki definition they can ask you. Like being a public servants ko kya hota hai? Yeah, they have to deal with these kind of matters daily. Unko society mein criminals ke saath they have to deal these kind of matters. So unko they need to have such kind of information. Unko arms act, as per my opinion, it's very important. For them, it's best thing they can learn. Then Arms Act apna aa gaya. Arms ki definition aa gayi. Sorry, definition arms ki aa gayi. Kuch articles of any description designed or adapted as weapons for offense and defense, and includes firearms, sharp edged and other deadly weapons aa gaye, or parts of and machinery for manufacturing arms, and does not include articles designed solely for domestic and agriculture uses. It does not only include articles jo solely domestic purpose ke liye agriculture uses ke liye use hai, like lathi and other article and other walking stick and weapons incapable of being used otherwise than as toys or of being converted into serviceable weapons. Then apne paas next definition hai D mein. You don't need to learn like ये डी में कौन सी है, ई में कौन सी है. यू जस्ट नीड टू नो द कंसेप्ट कि इसमें आर्म्स की डेफिनेशन में क्या क्या है. दे कैन आस्क यू के वॉकिंग स्टिक, लाठी जो एग्रीकल्चर डोमेस्टिक यूजेस, डज दे इंक्लूड आर्म्स? नो, आर्म्स की कैटेगरी में वो नहीं आते. देन आ गया अपने को डी आ गया डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट. डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मीन्स
डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट होता है लाइक यू ऑल नो इन रिलेशन टू एनी एरिया फॉर विच कमिश्नर ऑफ पुलिस हैज बीन अपॉइंटेड मींस अ कमिश्नर ऑफ पुलिस देयर ऑफ एंड इंक्लूड्स एनी सच डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस एक्सरसाइजिंग जुरिस्डिक्शन ओवर द होल और एनी पार्ट ऑफ सच एरिया एंड एज मे बी स्पेसिफाइड बाय स्टेट गवर्नमेंट इन दिस बिहाफ इन रिलेशन टू सच एरिया. ई ई अपने पास आ गया फायर आर्म्स. फायर आर्म्स आ गया मीन्स आर्म्स ऑफ एनी डिस्क्रिप्शन लाइक कुछ भी डिस्क्रिप्शन के आर्म्स हों अडेप्टेड टू डिस्चार्ज अ प्रोजेक्टाइल और प्रोजेक्टाइल्स ऑफ एनी काइंड किसी भी काइंड के प्रोजेक्टाइल और डिस्चार्ज करने के लिए और अडेप्टेड टू डिस्चार्ज अ प्रोजेक्टाइल ऑफ एनी काइंड बाय द एक्शन ऑफ एनी एक्सप्लोसिव और अदर फॉर्म्स ऑफ एनर्जी. और इसमें इंक्लूड्स लाइक दिस दे कैन आस्क यू कुछ इसमें एक आधा और इंक्लूड करके दे कैन मेक अ क्वेश्चन लाइक कुछ उल्टा पुल्टा मतलब दे कैन आस्क यू इनको थोड़ा घुमा फिरा के. आर्टिलरी हो गया हैंड ग्रेनेड्स हो गए रियोइड पिस्टल्स हो गए वेपन्स ऑफ एनी काइंड डिजाइंड और अडेप्टेड फॉर द डिस्चार्ज ऑफ एनी नॉक्शियस लिक्विड गैस और सच अदर थिंग्स. एक्सेसरीज फॉर एनी सच फायर आर्म डिजाइंड और अडेप्टेड टू डिमिनिश द नॉइज और फ्लैश कॉज्ड बाय फायरिंग थereof. देन थर्ड आ गया पार्ट्स ऑफ मशीनरी. पार्ट्स ऑफ एंड मशीनरी फॉर मैन्युफैक्चरिंग फायर आर्म्स. देन फोर आ गया कोई कैरिएजेस प्लेटफॉर्म्स अप्लाइंसेज है फॉर माउंटिंग ट्रांसपोर्टिंग एंड सर्विंग आर्टिलरी. दीज आर द थिंग्स. देन एफ में आ गया अपनी लाइसेंसिंग अथॉरिटी. सॉरी ई ए मिस हो गया. ई ए इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ये 2019 में इंसर्ट हुआ. 2019 में इस एक्ट की अमेंडमेंट हुई थ्रू दैट EA इन्होंने एक इंसर्ट की न्यू डेफिनेशन. उसमें है लाइसेंस की डेफिनेशन. लाइसेंस है जो इशूड इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट एंड रूल्स मेड अंडर देयर अंडर एंड इंक्लूड्स लाइसेंस इशूड इन द इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म. दे कैन आस्क यू क्वेश्चन यहाँ से फॉर्म हो सकता है कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो लाइसेंस है वेदर इट इज इंक्लूडेड अंडर द कैटेगरी ऑफ लाइसेंस. लाइक दे कैन मेक यू अ केस स्टडी लाइक इलस्ट्रेशन में दे दें कि ए ने एक ऑफिसर था उसने बी को ऐसे लाइसेंस इशू किया इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में क्या वो लाइसेंस आर्म्स एक्ट के अंडर कवर होता है और नॉट. दिस कैन बी द क्वेश्चन. देन एफ अपने को लाइसेंसिंग अथॉरिटी आ गई. लाइसेंसिंग अथॉरिटी मतलब उसके रिवॉल्व भी सारा कुछ इन्वॉल्व करता है हमारा एक्ट कि हमने एक एप्लीकेशन फाइल की है. एप्लीकेशन के बाद लाइसेंसिंग अथॉरिटी को प्रॉपर फीस भी देनी है. आफ्टर दैट जो वो एक जैसे लाइक द केस ऑफ पासपोर्ट पासपोर्ट अथॉरिटी को देते हैं ना लाइक सेम लाइसेंसिंग अथॉरिटी उनको एक एप्लीकेशन देंगे प्रॉपर फीस पे करेंगे उसके बाद वो ऑफिसर इंचार्ज होगा पुलिस स्टेशन यहाँ पे हमारा रेजिडेंट है उसको एक एप्लीकेशन भेजेंगे उसको एक मतलब कहेंगे कि रिपोर्ट ग्राउंड रिपोर्ट दो हमें वेदर द पर्सन इज अ रेजिडेंट ऑफ दिस एरिया उसके रिलेटेड. अगर पर्सन ने हमें पॉजिटिव हमारी पॉजिटिव रिपोर्ट दे दी देन हमें लाइसेंस इशू हो जाएगा अदरवाइज नहीं होगा. लाइक एफ दे विच लाइसेंसिंग अथॉरिटी आ गई. लाइसेंसिंग अथॉरिटी मीन्स एन ऑफिसर और अथॉरिटी empowered to grant or renew licenses under rules made under this act and includes the government. Licensing authority mein hamari government bhi include hoti hai. Then apne paas aa gaya ff. ff mein hame magistrate ki definition di gayi hai. Kehte magistrate it includes executive magistrate like koi division ka subdivision ka hamare paas executive magistrate like sdm they are in all included in the category of magistrate. उसके पास भी सेम मैजिस्ट्रेट की पावर होती है एंड ही इज आल्सो अ मैजिस्ट्रेट लाइक बट उसको सब डिवीजन दे दी लाइक एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट आ गया जुडिशियल मैजिस्ट्रेट आ गया दे आर ऑल इन द कैटेगरी ऑफ मैजिस्ट्रेट. देन जी आ गया अपने पास. जी में हमें डेफिनेशन दी गई है प्रिस्क्राइब. प्रिस्क्राइब्ड मीन्स प्रिस्क्राइब्ड बाय द रूल्स मेड अंडर दिस एक्ट. देन अपने पास एच की डेफिनेशन आ गई. एच की डेफिनेशन में हमारे पास आ गया एच की डेफिनेशन में प्रोहिबिटेड आर्म्स. प्रोहिबिटेड आर्म्स होते हैं जो फायर आर्म्स सो डिजाइंड और अडेप्टेड दैट इफ प्रेशर इज अप्लाइड टू द ट्रिगर. लाइक प्रोहिबिटेड आर्म्स होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होते हैं. दे कैन मेक अ लिस्ट ऑफ आर्म्स कि ये आर्म्स इस एरिया में प्रोहिबिटेड है. लाइक यू कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ माओइज्म. माओइज्म वाले एरिया जैसे छत्तीसगढ़ में वहाँ पे गवर्नमेंट कैन मेक अ लिस्ट कि ये आर्म्स प्रोहिबिटेड है. Nobody can buy them. There will be no license issued for them. They are prohibited arms. Inki definition hai ki firearms hote hain jo designed, so designed and adapted that if pressure apply hoga jab trigger pe,
मिसाइल्स कंटिन्यू टू बी डिस्चार्ज जब तक हम प्रेशर को रिमूव नहीं करते. दिस इज आर ड्यूटी, जो मतलब जिसके हैंड में वो इम्यूनेशन है, जिसके हैंड में वो आर्म है, कि उसको रिमूव करे प्रेशर सो दैट वो स्टॉप कर पाए. वेपन्स ऑफ एनी डिस्क्रिप्शन डिजाइंड और अडेप्टेड फॉर द डिस्चार्ज ऑफ एनी इनॉक्शियस लिक्विड गैस और सच अदर थिंग. देन आ गया इंक्लूड्स, कोई आर्टिलरी आ गई, एंटी एयरक्राफ्ट आ गया, एंटी टैंक फायर आर्म्स हो गए, सच अदर आर्म्स एज द सेंट्रल गवर्नमेंट मे बाई नोटिफिकेशन द ऑफिशियल गैजेट स्पेसिफाइड टू बी प्रोहिबिटेड. देन जे की डेफिनेशन अपने पास पब्लिक सर्वेंट. पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन हमें सेक्शन 21 में दी गई है IPC के, वो उसके हम अंडर कवर करेंगे. पब्लिक सर्वेंट में जज आ जाते हैं, सभी आर्बिट्रेटर्स, लिक्विडेटर्स, मैजिस्ट्रेट्स, एवरीवन. पब्लिक सर्वेंट जो पब्लिक ड्यूटीज परफॉर्म करता है उसकी प्रॉपर 10-12 कैटेगरीज आर डिवाइडेड. उसमें हमें स्टडी करना है कि हु आर पब्लिक सर्वेंट्स. इन्होंने तो जस्ट यहाँ पे एक ही बता दिया कि पब्लिक सर्वेंट. वैसे जनरली क्या होता है, एवरी एक्ट में दे विल नॉट गिव यू इन डिटेल के पब्लिक सर्वेंट कौन होता है. दे विल जस्ट गिव यू के सेक्शन 21 ही रेफर कर रहे हैं हम यहाँ पे. ये हो गया ट्रांसफर. ट्रांसफर मीन्स अगर कोई बंदा किसी को हायर कर रहा है, लैंड कर रहा है, गिव कर रहा है, और पार्टिंग विद पोजेशन लाइक अपना कोई आर्म्स वगैरह किसी को दे रहा है. देन ये वाली 2 and 3, ये इट्स नॉट इम्पोर्टेंट. ये थोड़ा मतलब कुछ है नहीं इसमें ज्यादा करने वाला. नेक्स्ट अपने चैप्टर थर्ड पे, हम चैप्टर सेकंड पे आ गए. चैप्टर सेकंड है हमारा एक्विजिशन, पोजेशन, मैन्युफैक्चर, सेल, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट के ट्रांसफर ऑफ आर्म्स एंड एम्यूनिशन. इसमें है हमें सब कुछ आ जाएगा कि हमने लाइसेंस किस किस के लिए, चीज़ के लिए चाहिए, कौन लाइसेंस कौन देगा, दैट विल बी इंक्लूडेड इन नेक्स्ट चैप्टर. यहाँ पे हमें करेंगे कि मतलब लाइसेंस किस चीज़ के लिए चाहिए. ये देखो फर्स्ट हमारा सेक्शन 3 आ गया, फायर्स एंड हमें एक्विजिशन से पोजेशन ऑफ फायर आर्म्स के लिए चाहिए एंड इम्यूनेशन के लिए लाइसेंस चाहिए. ठीक है, फर्स्ट अपना क्लॉज 1 है कि लाइसेंस इज नीडेड. अगर कोई पर्सन ही वांट्स टू होल्ड अ फायर आर्म देन ही नीड्स टू हैव लाइसेंस बी इशूड अकॉर्डिंग टू द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट. तो उसके पास वैलिड लाइसेंस होना चाहिए. देन अपने पास सबसेक्शन 2 में आ गया, कोई मतलब कैरी कर रहा है किसी और का, लाइक ए इज कैरिंग फायर आर्म ऑफ बी, बी का फायर आर्म एक कैरी कर रहा है, इट कैन बी कैरिड, बी ए कैन कैरी बट फॉर यूज इट कैन बी यूज. लाइक ए पर्सन कैन कैरी फॉर यूज एनी अदर्स फायर आर्म, दिस इज परमिटेड अंडर द एक्ट. देन सबसेक्शन 2 आ गया अपने पास, कोई पर्सन मतलब मोर देन 2 फायर आर्म्स नहीं रख सकता. अगर वो मोर देन 2 फायर आर्म्स रखता है तो जब आफ्टर द कमेंसमेंट ऑफ 1983 के एक्ट के बाद विद इन 90 डेज उसको वो अपने फायर आर्म्स मोर देन 3 फायर आर्म्स हैं तो उसको जस्ट परमिशन है, कोई 3 रखेगा, बाकी सारे वो रिमेनिंग नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है, ऑफिसर इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन को डिपॉजिट करवा देगा. लाइक हम इलेक्शंस के टाइम करते हैं, इलेक्शंस के टाइम बिफोर द इलेक्शंस आर हेल्ड प्रॉपर इलेक्शन कमीशन कहता है कि आपने इस डेट से पहले अपने लाइसेंस, जिसके पास भी है लाइसेंस, अपने ऑफिसर इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन को डिपॉजिट करवा दो. सेम इज द केस किसी को 2-3 से ज्यादा लाइसेंस है, दैट पर्सन 3 रख लेगा अपनी चॉइस के, बाकी सारे ऑफिसर इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन को दे देगा. एक्सेप्शनल केसेस है हमारा इसमें, अगर कोई किसी की शॉप है मतलब सेलर वगैरह है, मैन्युफैक्चरर है, दे आर एक्सेप्टेड अंडर इट. देन अपने पास आ गया 2019 वाला, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. 2019 में अमेंडमेंट हुई. एज पर द 2019 अमेंडमेंट, अगर किसी पर्सन के पास मोर देन 2 फायर आर्म्स हैं, ये देखो 2019 में अमेंडमेंट हुई, एज पर दैट अगर किसी पर्सन के पास मोर देन 2 फायर आर्म्स हैं तो विद इन 1 ईयर इस एक्ट की कमेंसमेंट से वो अपने क्या करेगा, 2 आर्म्स ही रख पाएगा. जस्ट मोर देन 2 है तो 2 ही रख पाएगा, बाकी सारे उसको ऑफिसर इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन को देने पड़ेंगे. ठीक है जी, या फिर वो लाइसेंस्ड डीलर को भी दे सकता है. अगर कोई पर्सन मेंबर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस है तो वो अपने यूनिट आर्मरी में दे देगा बिफोर द एक्सपायरी ऑफ 1 ईयर. अगर यहाँ पे ये भी है कि अगर आपने इनहेरिटेंस के थ्रू आगे अपनी जनरेशन को देना है लाइसेंस, तो लिमिट है जस्ट 2 आर्म्स कैन बी गिवन, not more than that. यहाँ पे एक क्लॉज 3 में एक्सेप्शन आ गई.
कि अगर कोई वही आ गया डीलर वाला हो गया, मेंबर ऑफ राइफल क्लब हो गया, राइफल एसोसिएशन, उन पे ये प्रोविजंस अप्लाई नहीं करती हैं कि मतलब इतने रखने हैं इतने रखने हैं. डीलर वगैरह हो गए, उनको तो छूट है ना, दे कैन कीप एज मच एज दे कैन वांट. देन अपने पास सब सेक्शन 4, इट्स लाइक इसमें है नहीं कुछ इम्पोर्टेंट. नेक्स्ट हम सेक्शन 4 पे चलते हैं, पावर ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. इट्स द पावर ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी गई है अंडर दैट लाइसेंस एक्विजिशन के लिए, पोजेशन ऑफ आर्म्स के लिए, स्पेसिफाइड डिस्क्रिप्शन इन सर्टन केसेस. दीज आर वेरी बेसिक सेक्शन है, इनमें जस्ट आपको दो दो वर्ड याद करने हैं, इसमें इतनी कोई बात नहीं है. जस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर है कि वो रेगुलेट कर सकती है कोई एक्विजिशन के रिलेटेड, पोजेशन ऑफ आर्म्स के रिलेटेड, सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है. दे कैन कोई पर्टिकुलर लाइक किसी पर्टिकुलर एरिया में कि इस एरिया में यही चलेगा, लाइक दैट. देन अपना आ गया सेक्शन 5. सेक्शन 5 आ गया लाइसेंस फॉर मैन्युफैक्चर सेल एक्सेट्रा ऑफ आर्म्स एंड एम्यूनेशन. लाइक मैन्युफैक्चर वगैरह के लिए भी प्रॉपर आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा. अगर आप यूज़ करनी है, मैन्युफैक्चर करनी है, कन्वर्ट करनी है, रिपेयर करनी है, एनीथिंग यू आर डूइंग, कुछ कन्वर्जन करनी है, सेल करनी है, यू नीड टू हैव प्रॉपर लाइसेंस फ्रॉम द लाइसेंसिंग अथॉरिटीज. अगर आप इलीगल काम कर सकते हो तो एक्शन कैन बी टेकन अगेंस्ट यू. देन अपने को ला गया सबसेक्शन 2. सबसेक्शन 2 में है प्राइवेट आर्म्स कैन बी ट्रांसफर्ड सोल्ड विद द रिक्वायरमेंट ऑफ लाइसेंस. इट मीन्स अगर कोई पर्सन है उसके पास प्राइवेट आर्म्स हैं प्राइवेट यूज के लिए, देन इन दैट केस वो पर्सन उसको प्रोहिबिटेड नहीं है एक्ट के अंदर, ही कैन जस्ट अपना सेल कर सकता है. अगर उसके पास लाइसेंस नहीं है तो इट्स ओके, अगर प्राइवेट यूज के लिए यूज कर रहा है वो अपने लाइसेंस को, वो आगे अपना सेल कर सकता है. उसके बाद नेक्स्ट अपना आ गया प्रोवाइडेड दैट नो फायर आर्म और एम्यूनेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ विच लाइसेंस इज रिक्वायर्ड अंडर सेक्शन 3-4 सो सोल्ड. अगर वो अपना मतलब पुलिस अथॉरिटी को डीएम को बताएगा, कोई बंदा कुछ भी सोल्ड नहीं कर सकता लाइसेंस 3 और 4 के अंडर विदाउट लाइसेंस, अगर वो डीएम को नहीं बताता अपने यूरिस्डिक्शन पे तो दिस वाज द इंटेंशन उसकी सेल करने की, ट्रांसफर करने की, दिस वाज द इंटेंशन. एंड विद इन 45 डेज का टाइम पीरियड है, 45 डेज के विद इन उसको इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी अपने डीएम को या ऑफिसर इंचार्ज द पुलिस स्टेशन को कि दिस वॉज माई इंटेंशन, मैं इस काम के लिए अपना लाइसेंस सेल करना चाहता हूँ, सो दैट उसको परमिशन मिल जाएगी. सेक्शन 6. सेक्शन 6 इज वेरी इजी इसमें लाइसेंस का, कि अगर आप मतलब शॉर्टनिंग ऑफ गन करनी है, कुछ कन्वर्जन करनी है, इमिटेशन फायर आर्म्स वगैरह कि इनटू इमिटेशन फायर आर्म्स को अपने आर्म्स में फायर आर्म्स में कन्वर्ट करना है, फॉर दैट पर्पज आपके पास एक वैलिड लाइसेंस होना चाहिए. इन्होंने यहाँ पे इमिटेशन फायर आर्म की डेफिनेशन दी है. जिस इमिटेशन फायर आर्म क्या होता है, इमिटेशन फायर आर्म होता है जिसकी अपियरेंस एज अ फायर आर्म हो बट उसमें से कोई शॉट ना निकले, बुलेट ना निकले, मिसाइल ना निकले, तो जस्ट उसकी अपियरेंस होनी चाहिए एज अ फायर आर्म की, ठीक है. देन 7 अपने को आ गया प्रोहिबिशन ऑफ एक्विजिशन और पोजेशन ऑफ मैन्युफैक्चर ऑफ और सेल ऑफ प्रोहिबिटेड आर्म्स दे प्रोहिबिटेड एम्यूनेशन. मतलब काइंड ऑफ कि आप आपके पास प्रॉपर लाइसेंस वगैरह होना चाहिए, विदाउट दैट आप अगर आप कुछ मैन्युफैक्चर करनी है, पोजेशन करनी है, एक्विजिशन करनी है, सेल करनी है प्रोहिबिटेड आर्म्स की, दैट इज प्रोहिबिटेड. प्रॉपर आपके पास लाइसेंस होना चाहिए. सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफाई कर सकती है लाइक फॉर एग्जांपल J&K के रीजन में कि यहाँ पे ये वाले आर्म्स प्रोहिबिटेड हैं, इन अगर आपको लेने हैं, लेने तो वैसे तो देती ही नहीं वो किसी को, मतलब प्रॉपर प्रोहिबिशन होगी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट की हमारे पास पावर है, ठीक है. नेक्स्ट है 8. 8 है प्रोहिबिशन ऑफ सेल और ट्रांसफर ऑफ फायर आर्म्स नॉट बियरिंग आइडेंटिफिकेशन मार्क्स. लाइक कोई बंदा है उसने फायर आर्म्स खरीद लिया विदाउट आइडेंटिफिकेशन मार्क, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना, जो डीलर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि फायर आर्म जो दे किसी को वो प्रॉपर हो, उसकी ड्यूटी बनती है कि वो चेक करे देने से पहले. दिस इज द केस आपको जो कोई सेल नहीं करेगा, कोई ट्रांसफर नहीं करेगा फायर आर्म जिसके मेकर का नेम ना हो,
मैन्युफैक्चरर का नंबर ना हो, आइडेंटिफिकेशन मार्क ना हो, दीज ऑल थिंग्स आर जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बताई हुई हैं, वो कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए, वो थिंग्स उस पर मैंशन होनी चाहिए. वेन एवर एनी पर्सन हैज इन हिज पोजेशन एनी फायर आर्म विदाउट सच नेम नंबर एंड अदर आइडेंटिफिकेशन मार्क और ऑन विच सच नेम नंबर और अदर आइडेंटिफिकेशन मार्क हैज बीन ऑब्लिटरेटेड removed or altered or forged, it shall be presumed unless the contrary is proved that he has obliterated, removed, altered or forged that name. मतलब उस पे एलिगेशंस आ जाएंगे. अगर कोई बंदा है उसने खरीद लिया तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है एट द टाइम ऑफ बाइंग, ही शुड चेक कि इस पे प्रॉपर नेम वगैरह है, मेकर का, कंपनी का नेम, मैन्युफैक्चरर का, एवरीथिंग इज नीडेड. देन सेक्शन 9 अपने पास आ गया, प्रोहिबिशन ऑफ एक्विजिशन और पोजेशन बाय और ऑफ सेल के ट्रांसफर टू यंग पर्सन्स एंड टू सर्टन अदर पर्सन्स ऑफ फायर आर्म्स. लाइक फायर आर्म्स की कुछ नेसेसिटीज हैं, आपको अगर 21 ईयर्स के नीचे के पर्सन को सेल करते हो दैट इज इलीगल, तो डीलर पे सवाल उठेगा कि उसने क्यों इस 21 ईयर्स के बंदे को सेल किया. 21 ईयर्स इज द एज लिमिट, अगर आप 21 से क्रॉस हो देन यू कैन बाय एनी फायरआर्म. उसके बाद एनी पर्सन जो कोई ऑफेंस है उसके अगेंस्ट चल रहा, कोई वायलेंस का, मॉरल टर्पिट्यूड का, जिसमें उसको पनिशमेंट मिली हो कोई भी एनी टर्म की, और ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 5 ईयर्स जब उसका सेंटेंस खत्म हो गया, आफ्टर दैट 5 ईयर्स के लिए वो आर्म नहीं खरीद सकता. देन अगर कोई पर्सन है उसने सीआरपीसी के अंदर कोई बॉन्ड फिल किया, लाइक एसडीएम, सीआरपीसी के अंदर क्या होता है, एसडीएम बॉन्ड फिल करवाता है. अगर पर्सन कोई डिस्टरबेंस करता है पब्लिक प्लेस पे तो उससे बॉन्ड फिल करवाया जाता है. वी ही हैज टू कीप इतने पीरियड के लिए वो पीस रखेगा, अपना गुड बिहेवियर शो करेगा. अगर उसने कोई किसी पर्सन ने ऐसा बॉन्ड किया है ड्यूरिंग द टर्म ऑफ द बॉन्ड तो वो पर्सन नहीं बाय कर सकता. देन अपने पास आ गया नेक्स्ट थिंग, नो पर्सन शैल ट्रांसफर एनी फायर आर्म और कन्वर्ट, रिपेयर, टेस्ट और प्रूव एनी फायर आर्म और एम्युनिशन फॉर एनी अदर पर्पस हुम ही नोज और हैज रीजन टू बिलीव टू बी प्रोहिबिटेड अंडर क्लॉज ए फ्रॉम एक्वायरिंग, हैविंग इन हिज पोजेशन दे कैरिंग एनी फायर आर्म. कोई अनसाउंड माइंड का बंदा है तो उसको भी नहीं हम दे सकते. ये है कि डिफरेंट प्रिस्क्राइब की जा सकती है एज लिमिट, कंडीशंस प्रिस्क्राइब की जा सकती है कि इस पर्सन को, मतलब अगर कोई पर्सन है उसका करेक्टर चेक होगा. मतलब लाइक जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ऑफिसर इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन के पास एक रिपोर्ट आती है, एक अगर हम लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं ना, लाइसेंसिंग अथॉरिटी उनको भेजती है कि आपके एरिया के इस बंदे ने अप्लाई किया, यू शुड चेक क्या उसका प्रॉपर है करेक्टर वगैरह, वो क्रिमिनल तो नहीं है. अगर कुछ ऐसा है ऑफिसर आपको मतलब लाइसेंसिंग अथॉरिटी को भेज देता है कि ये तो इसका बैकग्राउंड क्रिमिनल है, तो उस पर्सन का लाइसेंस कैंसिल हो जाता है, लाइसेंस इशू ही नहीं होता उस पर्सन को. डिफरेंट एज लिमिट्स मे बी प्रिस्क्राइब्ड इन रिलेशन टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्म्स. देन सेक्शन 10 आ गया अपने पास, लाइसेंस फॉर इम्पोर्ट के एक्सपोर्ट ऑफ आर्म्स. अगर आपने कोई इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना है, फॉर दैट पर्पज यू नीड टू हैव वैलिड लाइसेंस. अगर आप इलीगली करते हो then you will be held guilty. ये हमारा सबसेक्शन 1 के पर्सन है, अगर कोई लाइसेंस इशू किए बिना ही काम करता है तो उसको मतलब नो पर्सन शैल ब्रिंग इन टू और टेक आउट ऑफ इंडिया बाई सी लैंड और एरिया एनी आर्म्स एम्यूनिशन अनलेस ही होल्ड अ वैलिड लाइसेंस इशूड इन अकॉर्डिंग टू द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट द रूल्स मेड देयर अंडर. देन अपने पास नेक्स्ट आ गया, देन अपने पास नेक्स्ट सबसेक्शन 10, अ पर्सन हु इज एंटाइटल्ड बाय वर्चू ऑफ दिस एक्ट और एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग इन फोर्स टू हैव और इज नॉट प्रोहिबिटेड बाय दिस एक्ट और सच अदर लॉ फ्रॉम हैविंग इन हिज पोजेशन एनी आर्म्स और एम्युनिशन मे विदाउट अ लाइसेंस इन दिस बिहाफ ब्रिंग इन टू और टेक आउट ऑफ इंडिया सच आर्म्स एम्युनिशन इन रीजनेबल क्वान्टिटीज अपने प्राइवेट यूज के लिए. ठीक है, अगर कोई बोनाफाइड टूरिस्ट आता है, लाइक
किसी कंट्री से बिलोंग करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में बताएगी स्पेसिफाई विच इज नॉट प्रोहिबिटेड बाय द लॉज ऑफ द कंट्री फ्रॉम हैविंग इन हिज पोजेशन एनी आर्म्स एम्युनिशन मे. हियर इट इज रिटन मे. गवर्नमेंट पे डिपेंड करेगा कि वेदर दे ग्रांट. इट्स नॉट, इट्स डिस्क्रिशनरी नॉट मैंडेटरी. मे वर्ड यूज है ना. Without the license under this section, but in accordance with the such conditions as may be prescribed, bring with him into India कोई arms वगैरह जो reasonable quantities के लिए आ सकता है. There may be sports के लिए हो सकते हैं, या उसकी अपनी personal safety के लिए हो सकते हैं, और no other purpose, like sports के लिए, for the purpose only of sports. Like कोई safety के लिए कैसे लेके आ सकता है, क्योंकि India में हम ऐसा नहीं कर सकते, we am carrying this arm, मुझे safety का issue है. सेफ्टी के लिए हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन है ना, तो अपने पास जस्ट टूरिस्ट आएगा, कोई बोनाफाइड टूरिस्ट है, प्रोहिबिशन ही होनी चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो आम कैरी कर सकता है जस्ट फॉर द पर्पस ऑफ स्पोर्ट्स एंड नो अदर पर्पस. टूरिस्ट की डेफिनेशन दी एक्सप्लेनेशन में, टूरिस्ट होता है जो भी कोई बंदा है, नॉट अ सिटीजन ऑफ इंडिया, विजिट्स इंडिया फॉर टर्म नॉट एक्सीडिंग 6 months विद नो अदर ऑब्जेक्ट एंड रिक्रिएशन साइट सीइंग पार्टिसिपेशन इन रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी. जब कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज में अटेंड करने आया है, किसी एसोसिएशन या अदर बॉडीज, ठीक है. सबसेक्शन टू, देन सबसेक्शन टू आ गया, नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन द प्रोविजन टू सबसेक्शन वन, वेयर कमिश्नर ऑफ कस्टम, कस्टम वाले होते हैं जो अपने एयरपोर्ट वगैरह पे, और एनी अदर ऑफिसर एम्पावर्ड बाई सेंट्रल गवर्नमेंट इन दिस बिहाफ हैज एनी डाउट एज टू एप्लीकेबिलिटी ऑफ क्लॉज ए ते बी. क्लॉज ए टू बी और ए अपने पास था, इम्यूनिशन वगैरह नहीं कैरी करना और रीजनेबल क्वान्टिटीज में प्राइवेट यूज के लिए था. बी या टूरिस्ट आता है कोई, उसमें अगर कस्टम वाले को कुछ डाउट होता है, देन हु क्लेम्स दैट सच क्लॉज इज एप्लीकेबल. बंदा बोलता है कि टूरिस्ट आया है, कहता है मेरे लिए ये एप्लीकेबल है, मेरे पे ये रूल एप्लीकेबल है, आम अ स्पोर्ट्समैन, और मतलब आम अ स्पोर्ट्समैन, आई एम कैरिंग दिस फायर आर्म. बट उनको लगता है लाइक अपने राइफल वगैरह वाले होते हैं ना, जैसे शूटिंग वगैरह के लिए, तो वो कह सकते हैं कि आई एम अ स्पोर्ट्समैन, मैं लेके आया हूँ. बट कस्टम वालों को उनपे डाउट होता है. इन दैट केस ये देखो, एज टू द रीजनेबलनेस ऑफ द क्वांटिटीज ऑफ द आर्म्स, कुछ ज़्यादा क्वांटिटी है, और टू द यूज़, उनके आर्म्स को डिटेन कर सकते हैं कस्टम वाले ऑन द बॉर्डर एयरपोर्ट अंटिल ही रिसीव्स द ऑर्डर्स ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट. Until उसको क्या करना पड़ेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर्स लेने पड़ेंगे कि आई एम अलाउड. आर्म्स एम्यूनिशन टेकन फ्रॉम वन पार्ट ऑफ इंडिया टू अनदर बाय सी और एयर अक्रॉस एनी इंटरवीनिंग टेरिटरी नॉट फॉर्मिंग पार्ट ऑफ इंडिया, टेकन आउट ऑफ इंडिया, ब्राउट इन टू इंडिया विद इन द मीनिंग ऑफ दिस सेक्शन. देन सेक्शन 11 आ गया अपने पास, पावर टू प्रोहिबिट इम्पोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ फायर आर्म्स. लाइक कोई पर्सन है, प्रोहिबिट है गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट प्रॉपर सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में बताएगी कि इन आर्म्स की आप नहीं ले सकते, यहाँ से इस एरिया में से नहीं आ सकते, इंडिया में नहीं लेके आ सकते, इंडिया से बाहर नहीं लेके जा सकते, इन आर्म्स को प्रॉपर कैटेगरी होगी, ठीक है. सेक्शन 12 अपने पास, पावर टू रिस्ट्रिक्ट और प्रोहिबिट ट्रांसपोर्ट ऑफ आर्म्स. लाइक कहते ट्रांसपोर्टेशन आर्म्स की रिस्ट्रिक्शन है. Central government may by notification the official gazette direct that no person shall transport over India or any part thereof arms the ammunition of such licenses or descriptions as may be specified in the notification unless he holds in this behalf license chahiye uske paas proper. Koi banda ek country se like India se kuch bahar nahi leke ja sakta, transport nahi kar sakta unless uske paas proper license nahi hai. Then apne paas arms and ammunitions nahi jo transshipped at a seaport or at airport are transported within the meaning of this section. This is for our this lecture. Next lecture mein hum next wala portion from 13 sections onward karenge.